अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग खैर आफियत से होंगे। आप लोगों की आफियत खैर ही मतलूब है। नाज़रीन, मैं आपका होस्ट समर गोंदल, फूड साइंटिस्ट एंड वैदिक न्यूट्रिशनिस्ट। नाज़रीन, आज आपको ना 3 टोटके बताने हैं और तीनों किस पे डिपेंड करते हैं? अदरक पे डिपेंड करते हैं। नाज़रीन, मेरी हत्तुल वसा कोशिश यही है कि हम लोगों को मेडिसिन कम से कम लेनी चाहिए और एंटीबायोटिक्स कम से कम लेनी चाहिए। अगर आपको कोई लिटिल बिट इन्फेक्शन होता है, ठीक है, या कोई सर्दी खांसी या जुकाम कुछ भी होता है, तो पहले जो अपने ये देसी टोटके आप इन्हें आजमाएं। और अगर आप 1-2 दिन में नहीं ठीक होते तो फिर आप डॉक्टर के पास जाएं, क्योंकि जब हम बार बार दवाइयाँ लेते हैं तो क्या होता है कि हमारी जो कुव्वत मुदाफ़ियत है वो कम होना शुरू हो जाती है। और ये जितनी भी दवाइयाँ हैं ये एक बीमारी ठीक करती हैं और फिर कोई ना कोई नई बीमारी हमें साथ लगा देती हैं, क्योंकि हमारी कुव्वत मुदाफ़ियत कमज़ोर हो रही होती है। तो ना जी, सबसे पहले मैं आपको टोटका बताता हूँ, वो क्या है। अगर आप अपने हाई कोलेस्ट्रॉल से परेशान हैं या आपका ब्लड प्रेशर हाई रहता है, तो आपने क्या करना है, आधा इंच अदरक का टुकड़ा लेना है और उसके साथ आपने लहसुन की 2 कलियां, यानी कि लहसुन के 2 जवे लेने हैं। और ये जो 3 चीजें आपको बता दी हैं, 2 लहसुन की कलियां और आधा इंच अदरक का टुकड़ा, इससे आपने क्या करना है कि सुबह खाली पेट बस पानी के साथ आपने निगल लेना है। और उसके बाद अगर आपने नाश्ता करना है, आप आधे पौने घंटे के बाद आराम से नाश्ता कर सकते हैं। दूसरा नाज़रीन टोटका क्या है, नाज़रीन उन फीमेल्स के लिए जिन्हें क्या होता है कि पीरियड्स के दौरान शदीद दर्द होती है, ठीक है, या उन्हें पीरियड्स जो है खुल कर नहीं आते, तो उसके लिए आपने क्या करना है कि आधी चम्मच अदरक का रस निकाल लेना है और इतना ही आपने गुड़ ले लेना है। पुराना गुड़ हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर पुराना गुड़ नहीं मिलता तो जो नया गुड़ मिलता है वही ले लें और इन्हें आपस में मिक्स कर लें और दिन में 2 दफ़ा लेना स्टार्ट कर दें, तो जो पीरियड्स की पेन है वो आपकी बिल्कुल जाती रहेगी। नाज़रीन, तीसरा क्या है, अगर घर में बच्चे हैं या आप खुद हैं या कोई भी है जो सर्दी की वजह से परेशान है, खांसी की वजह से परेशान है, नज़ले की वजह से परेशान है, उसके लिए क्या करना है, या गले में खराश हो रही है तो उसमें क्या करना है कि आपने अदरक का रस ले लेना है, ठीक है। जितना आपने अदरक का रस ले लेना है उतना ही आपने शहद ले लेना है। इन दोनों को मिक्स कर लें और पूरा दिन हल्का हल्का करके थोड़ी थोड़ी अमाउंट में आपने क्या करते रहना है, इसे चाटते रहना है। तो उससे क्या होगा कि जो भी सर्दी थी, खांसी थी, नज़ला था, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा।